वॉशिंग मशीन में मोटर लगाना सीखें। स्पिन मोटर किस प्रकार लगाई जाती है आज हम प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे। देखिए वॉशिंग मशीन का बेस है, नीचे का भाग ये हमने खोल लिया वॉशिंग मशीन। ये टैंक है वॉशिंग मशीन का, ये वर्लपूल की मशीन है। मोटर ले आए मार्केट से, इसमें प्लेट लगा दिया, ब्रेक भी लगा दिया हमने। ठीक है, रिपेयर मोटर है। रिपेयर मोटर में मेन तार का कैसे पता लगाएंगे। देखिए ये 2 तारों के ऊपर जो ब्लैक वाला तार है, जिसने मोटर रिपेयर करी है लिपेट रखा है, बल दे रखे हैं इसमें। तो ब्लैक वाला जो तार है ये मेन तार है। इस तरीके से पता लगाते हैं रिपेयर मोटर में, और ओरिजिनल मोटर में लिखा हुआ होता है उस पर। और किस प्रकार कंटिन्यूटी से पता लगाते हैं, ना लिखा हुआ ना लिपटा हुआ तार हम भूल गए तो कैसे पता लगाएंगे। और सीरीज बल्ब से पता लगाते हैं। मैंने एक वीडियो बनाई है किस प्रकार कॉमन रनिंग स्टार्टिंग का पता लगाया जाता है, उसमें आप चेक कर सकते हैं, वीडियो देख लें। ये लेग हैं, इनको शॉकर भी कह देते हैं। ये क्या है, इनमें स्प्रिंग लगी हुई है। मोटर जब स्पिन वाली चलती है तो डबिंग होती है, तो डबिंग को कंट्रोल करने के लिए ये लगाए गए हैं शॉकर। देखिए मोटर हमने शॉकर पर रख दी है, पेच कसेंगे इस मोटर के। पेच कस रहे हैं मोटर के। अभी हमने शॉकर पर बैठा दिया मोटर लगा दिया। इसके जो कनेक्शन है हम या तो इस तरीके से काट दें कि पहले ही कलर कोड इस थोड़ा सा बचा लें, जैसे हमने बचा रखा है। ये कलर कोड के हिसाब से वायरिंग कर सकते हैं। अगर कलर कोड के हिसाब से मैच नहीं खाता, कलर बदला हुआ है, चेंज हो गया कलर, तो उसके द्वारा भी कनेक्शन कर सकते हैं। मैंने पिछली वीडियो में सारे कनेक्शन बता दिए हैं। वीडियो आप देख लें, हमारी पुरानी वीडियो ओल्ड वीडियो देख लें, उसमें चेक कर लें।